अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यावर अफ्तार, आप देख रहे डॉक्टर ऑटो इंडिया। जैसे कि इसका दिखला चुके थे कि नॉकिंग बहुत ज़्यादा कर रहा था, इंजन झटका ले रहा था और धुआं बहुत फेंक रहा था और आवाज़ भी हो रहा था। तो ये और इसका मोबिल काफ़ी कम था। देख रहे हैं कितना कम है, मोबिल काफ़ी कम था, जिसकी वजह से इंजन में नॉइज़ बहुत ज़्यादा हो चुका है। मोबिल लीकेज था। ये देखिए, ये सब जगह पूरा GR लाइन पूरा चौक है, ठीक है। ये देखिए वहाँ पे, यहाँ देखिए पूरा लाइन चौक है, इसलिए मैनिफोल्ड और सब खोले है। ये टैपेट कवर लीकेज कर रहा था पीछे से, इसका टैपेट कवर पैकिंग चेंज होगा। और ये इंजेक्टर 3 नंबर इंजेक्टर काम नहीं कर रहा था, बाकी सबको सर्विस कराएंगे। और ये देखिए पूरा हालत देख रहे हैं, पूरा मुँह चौक है, कहीं से हवा पास होने का जगह ही नहीं है जो गाड़ी में कोई पावर रहेगा। और हर जगह पूरा मोबिल भर। और ये देखिए इंटरकूलर उलर सब साफ करना होगा। ये रहा टैपेट कवर पैकिंग, ये सब चेंज करना होगा। अरे गाड़ी का ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम था, कहीं से काम करवाए थे। ये देखिए केवल एल्बो, ये एल्बो चेंज हुआ है कहीं पे, इससे पहले कहीं काम करवाए एल्बो चेंज हुआ है। ये लीकेज कर रहा था। और ये माउंटेन बोला गया है कि वाटर पंप भी चेंज है इसका, तो वो सब भी चेक करेंगे चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। और ये सब होने के बावजूद भी गाड़ी में ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम हो रहा है, तो ये सब चेक करते हैं कि मेन प्रॉब्लम क्या है क्या नहीं है, और प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। ये सबको क्लीन करेंगे। ये सब सामान सब ले आए हैं, ये देखिए केटीएल उजल सब लेके आए हैं, ये सब क्लीन करेंगे। जैसे कि देख सकते हैं, ये देखिए इसका मैप सेंसर कितना गंदा हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा मतलब गंदा हो गया है। इसके AGR चौक है, तो ये सब क्लीन करेंगे। मैप सेंसर ये सब क्लीन करना होगा, पूरा एयर फिल्टर बॉक्स वो सब करना है इसका। ये देखिए सब क्लीन करेंगे। ये देखिए क्लीन कर दी है इसको, ये सब क्लीन हो चुका है। मैप सेंसर कितना गंदा था पहले आप देख सकते हैं। वाला पैप आपको ऊपर दिखलाए थे, काफ़ी चौक था, पूरा मुँह बंद था, ये पूरा क्लियर किए। ये मैंने होली पूरा देखिए अंदर पूरा हो चुका है क्लियर, कहीं पे भी कोई गंदगी नहीं। मोबिल इसलिए लगाया गया है ताकि एयर लीक ना करे। और ये देखिए मैंने वाला एरिया, इंटेक का एरिया सब सफा कर दिए। ये सब जगह में, ये सब भैल वाला एरिया है, ये सब जगह बहुत सेंसिटिव होता है, सब जगह सफ़ा जरूरी करना क्योंकि बहुत जाम हो जाता है। ये टैपेट कवर पैकिंग जो चेंज कर दिए हम लोग और लगा दिए हैं, ये सब क्लीन हो चुका है। और ये सबको अब वापस लगाना। ये देखिए सब रेडी हो चुका है, इंजेक्टर का जगह साफ़ कर चुके हैं। और हम लोग का ये रहा इंजेक्टर, ये देखिए ये पूरा सर्विस होके आ चुका है। इसको लगाएंगे और लगा के गाड़ी को फिर स्टार्ट करेंगे। ये गाड़ी स्टार्ट हो चुका है, जैसे कि देख सकते हो। ये देखिए पहले क्या हो रहा था, काफ़ी झटका ले रहा था गाड़ी, अब ऐसा कोई झटका नहीं ले रहा। ये देखिए एयर के सब निकाले इसको एयर निकालने की जरूरत नहीं पड़ता, फिर निकाले अल्कोहल वगैरह के। और ये हो गया है सब प्रॉब्लम सॉल्व। ये देखिए गाड़ी स्टार्ट हो चुका है, इसको चला के देखा जाएगा। ये इस गाड़ी का AGR नॉकिंग और AGR क्लीनिंग था, नॉकिंग वॉकिंग कर रहा था, तो ये सब काम हो चुका है। पर इसका क्लच हार्ड था, तो इसके वजह से ये देखिए लोगों ने क्लच का सब खोल दिया है। और ये क्लच को पूरा क्लीन कर रहे हैं, क्लच पूरा क्लीन करके अच्छे धो धा के। और गियर बॉक्स क्लीन कर रहे हैं, गियर बॉक्स पूरा क्लीन करके अच्छे धो धा के इसको फिर नया क्लच आएगा, नया क्लच लगा के और फिर गाड़ी चला के दिखलाते हैं। नॉकिंग का प्रॉब्लम तो स्टार्ट करके दिखलाया था कि नॉकिंग का प्रॉब्लम सब खत्म हो गया। फिर एक लंबा टेस्ट ड्राइव लेंगे और दिखलाएंगे कि प्रॉब्लम सॉल्व। ये इसका क्लच आ चुका है नया, ये देखिए गियर बॉक्स पूरा क्लीन हो चुका है। जैसे देख सकते हैं पहले कितना गंदा था, तो काफ़ी अच्छे तरह से क्लीन कर दिया गया है। और ये रहा नया गियर बॉक्स, ये नया क्लच। और ये देखिए पुराना क्लच का क्या हालत है, पूरा रिबीट पूरा घसा गया है। ये क्लच पूरा ख़त्म हो चुका है। आई साइड देखिए रिबीट पूरा घसा गया।
तो ऐसे में तो पूरा ख़त्म ही होना है। जैसे कि देख सकते हैं नया माल में कितना फ़र्क है, देखिए रिबूट से कितना गैप है क्लच के, और पुराना पूरा निकाल चुका है, उसका लेदर ख़त्म हो चुका है, इसलिए नया लगा रहे हैं हम लोग। अब इसमें ये देखिए फ्लाईव्हील सब सफ़ा कर दिए, ये सब सफ़ा करना भी ज़रूरी है। नया माल लग गया है, लाइन पूरा एक्रोड कर दिया है। लाइन अगर एक्रोड नहीं रहेगा तो गियर बॉक्स नहीं चलेगा, इसकी वजह से सब देखना ज़रूरी है। और ये गियर बॉक्स में बैरिंग लगा चुके हैं, ये देखिए वॉक्सवैगन का ओरिजिनल बैरिंग लगाए हैं, रिलीज बैरिंग। और साइज का कस्टमर का बोला हुआ था, तो कस्टमर का बोला हिसाब से यह लगाया गया है। अब इसको लगा के गियर बॉक्स रेडी करेंगे। गाड़ी का टेस्ट ड्राइव हो चुका है, जैसे कि दिखला चुके हैं आप लोग, टेस्ट ड्राइव सब हो चुका है। 10 किलोमीटर 10.6 किलोमीटर तक चलाए हैं हम लोग। पहले क्या था, गाड़ी नॉकिंग कर रहा था और क्लच का इशू था, तो जिसकी वजह से गाड़ी में टर्न बिल्कुल भी नहीं था। एजीआर भी पूरा चौक था, जिसकी वजह से टर्न बिल्कुल भी नहीं था। तो वो सब किए, गाड़ी अब 80 या 100 की स्पीड में चल रहा है, तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जो मेन था प्रॉब्लम इसका ओवर हीटिंग का, तो 10 किलोमीटर चलाए हैं। अब गाड़ी का टेम्परेचर थोड़ा हाई हो चुका है, तो उसको हम लोग देखेंगे। ये 37 है, तो यहाँ रह रहा है कि इसमें 90 भी दिखला रहा है। तो गाड़ी का टेम्परेचर हम लोग देखेंगे कि क्या हो रहा है, मतलब एयर सही से निकला है या नहीं, क्योंकि इससे पहले कहीं काम हुआ है गाड़ी का कूलेंट लीकेज का। तो ये वाला काम हम लोग देखेंगे कि सही से रिटर्न हो रहा है या नहीं, या कूलेंट का एयर सही से निकला है या नहीं। नहीं निकलने से ही वो प्रॉब्लम होता है। अगर नहीं निकलेगा तो एयर निकाल के फिर गाड़ी चला के टेस्ट ड्राइव करके देखेंगे। देख सकते हैं इसका रिटर्न पाइप खोले हम लोग, रिटर्न पाइप से कि बिल्कुल भी कूलिंग नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि पाइप कहीं ना कहीं जाम है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है। यहाँ से पानी डाल रहे हैं, ये देखिए यहाँ से पानी फेंक रहा है और यहाँ से भी रिटर्न आ रहा है, ठीक है। पर हो क्या रहा है कि बीच में एक पाइप है, यहाँ छोटा ऐसा पाइप होता है, तो वो वाला पाइप से क्या कर रहा है कि पानी सही से फेंक नहीं रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर जाम हो जा रहा है और एयर नहीं निकल रहा है। तो वो पाइप में जो जाम है, वो जाम को क्लियर करेंगे और उसके बाद उस पाइप को लगाएंगे यहाँ से। फिर उसके बाद यहाँ से एयर निकालेंगे, जिसकी वजह से इसमें एयर निकल नहीं रहा था। तो सर्कुलेशन जब पूरा नहीं हो रहा है, तो इसकी वजह से ये ओवर हीट हो रहा है गाड़ी। तो उसको कर के फिर दिखलाते हैं यहाँ पर कि ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं, सर्कुलेशन पूरा हो रहा है या नहीं, यहाँ से रिटर्न आ रहा है या नहीं, दिखला देते हैं आप लोगों को। रिटर्न तो आ जाएगा। ये देखिए इसको मार रहे प्रेशर, कितना प्रेशर से मारे फिर भी पानी एकदम ना के बराबर निकल रहा है। जैसे ये देखिए ये मुँह खुला, इस तरह से अंदर में घायल है जो जाम हो गया है, जिसकी वजह से ये गाड़ी अभी स्टार्ट की है, स्टार्ट करके इसका एयर निकाल रहे हैं। तो ये देखिए 65 डिग्री सेंस आ रहा है, ये इंजन का टेम्परेचर शो कर रहा है, ठीक है। क्योंकि टेम्परेचर का ये देखिए साइन है यहाँ पर, ये इंजन का टेम्परेचर शो कर रहा है। ये देखिए 70 हो चुका है। तो ये इस तरह से टेम्परेचर अभी बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि अभी हम लोग एयर नहीं निकला है। एयर जब निकल जाएगा तो फिर सब नॉर्मल हो जाएगा। ऐसे ही इसका टेम्परेचर मतलब 90 तक रहता है, पर ये कभी कभी 100 पार हो जा रहा है, जिसकी वजह से गाड़ी में ओवर हीटिंग भी हो रहा है। और एयर नहीं निकला हुआ था, पाइप जाम था, पाइप लगा चुके हैं हम लोग, और इसका एयर निकालने का एक प्रोसेस है। अगर आप लोग बोलिएगा, कमेंट करिएगा, तो इसका भी एक वीडियो बना देंगे। जैसे कि देख सकते हैं ये पाइप आप लगा दिए, ये पाइप चौक था जिसमें यहाँ बैल होता है, वो बैल चौक था। गंदगी की वजह से टाइम पर कूलेंट ना चेंज कराने से ज़्यादा पानी में चला देने से ये वाला प्रॉब्लम होता है। ये सब बैल जाम हो गया था, जिसकी वजह से यहाँ से पानी रिटर्न नहीं फेंक रहा था और ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम हो रहा था। ये देखिए अब पानी कितना तेज़ी से फेंक रहा है। पहले क्या हो रहा था, थोड़ा देर फेंक के फिर जाम हो जा रहा था। अब ऐसा कुछ नहीं है, गाड़ी में भी रेस दे के रखा हुआ है। ये देखिए अब पानी फेंक रहा है। ऐसे करके पूरा एयर निकालेंगे और एयर निकाल के फिर गाड़ी चला के देखेंगे। और सब कुछ सही रहेगा तो फिटिंग फिक्स करके गाड़ी को रवा देंगे। ये देखिए गाड़ी का टेम्परेचर 90 में आ चुका है, जो कि
पहले ही मतलब एयर निकालने टाइम आ चुका था। तो ये 90 एक नॉर्मल टेम्परेचर, ये इंजन का टेम्परेचर है, ठीक है। और इसमें और सा टेम्परेचर भी दिखलाता है जो कि ये वाला साइन नहीं आएगा। तो इसको चलाया गया है, लास्ट टाइम हम लोग 10 किलोमीटर चलाए थे तो पाइप जाम था। तो फिर उसके बाद हम लोग एयर फेयर निकाले, जाम फार्म सब क्लियर किए। तो उसके बाद से ये देखिए 28 किलोमीटर 28.4 किलोमीटर तक चला चुके हैं। गाड़ी में कोई ओवर हीटिंग नहीं हुआ है और कूलेंट डाल चुके हैं। अब गाड़ी को रवा करेंगे, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।